वेलकम बैक अ ब्रांड न्यू व्लॉग। हम आपको बताते हैं कि तोतों के जो आपने मुझे बताना है कि तोतों के जो अंडे हैं ये कैसे सही होते हैं। मैं तो बड़ा परेशान हूँ। ये तीसरा इनका क्लच है। तीनों के तीनों क्लच में से बच्चे निकलते ही नहीं, अंदर ही डेड इन शेल हो जाते हैं। इन्होंने कम से कम भी ये मैंने तीन जोड़े रखे थे। एक लटीनों का मेल मार किया था, आपको बताया था, और बकाया कोकटेल। इन्होंने भी अपने 2 क्लच ऐसे दाया किए हैं, डेड इन शेल अंडे हो गए। और एक ग्रीन फिशर के 3 क्लच ऐसे दाया हुए हैं कि डेड इन शेल हो गए हैं। तो अब आपको भी ऊपर चल के दिखाते हैं, क्योंकि नीचे ना हवा क्रॉसिंग के लिए ऊपर है, तो क्योंकि डबल खिड़कियाँ ना तो ऊपर रखे हैं इसलिए। तो आपको ऊपर जाकर दिखाते हैं। चले ऊपर देखें, ये बॉक्स खाली हो गया। अभी क्या नई नेस्टिंग इनकी डालेंगे। ये नेस्टिंग आ गई है, अभी दूसरी नेस्टिंग ये तैयार हो रही है जो उसके अंदर डालनी है ना। और आप ये बताएं, ये अंडे ना ख़राब कर देते हैं तो इसका क्या हल है। अंडे बच्चे अंदर बांधते हैं लेकिन बच्चे अंदर ही मर जाते हैं, बच्चे निकलते ही नहीं। तो आप बताएं, आपने भी रखे होंगे तो आपको तो पता होगा कि कैसे रखते हैं। देखिए नेस्टिंग भी तैयार हो गई है। अब हमें दोबारा इनको लगा रहे हैं ब्रेड पे। तो यही दुआ है कि अब ये इस दफ़ा बच्चे निकल आए। ये तीसरा इनका क्लच है जो ज़ाया हुआ है ऐसे ही कि अंडे ख़राब अंदर बच्चे बन के मर गए हैं, डेड इन शेल हो गए हैं। और देखें ये इनके निकल रही है नेस्टिंग। और ये वाला पेयर है ग्रीन फिशर का, लग रही है। अब लगा के आपको फिर दिखाते हैं। पहले इस पिंजरे में से, इस पिंजरे से शिफ्ट हमने कर दी है इस पिंजरे में, तो क्योंकि ये वाला पिंजरा उस साइज से भराया था उस पिंजरे से, ये हमने इसमें कर दिए हैं। और ये भी हैं, ये जो आगे ये बैठा है ना ये वाला, ये भी फीमेल है। और जो ये 2 पीछे बैठा है ना, जोड़ा कंप्लीट है ये वाला। और ये मेरे वाले तीनों की फीमेल है, इसका मेल पिछले दिनों मर गया है। उनकी भी हमने नेस्टिंग डाल दी है इनकी ना, और इनकी भी उम्मीद तो है कि इस दफ़ा निकल आएंगे बच्चे। ये देखें 2 अंडे अब ये थे, इनमें भी बच्चे देखें ना, डेड इन शेल अंदर ही मर गया था। ये देखें यार, मैंने आपको ये दिखा दी है। अगर आपको कोई इनके बारे में कोई नॉलेज वगैरह कोई है तो प्लीज़ कमेंट्स में बता देना कि ये दोबारा इनको लगाया है ब्रीडिंग पे। तो इस दफ़ा उम्मीद तो बड़ी है कि इस दफ़ा बच्चे वगैरह दिख आएंगे। अगर आपको हमारा व्लॉग अच्छा लगा, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।